हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। आज की वीडियो में आप सीखेंगे 11 kV XLP केबल का टर्मिनेशन करना। दोस्तों आज की वीडियो में आप सीखेंगे कि जो XLP केबल है उसका टर्मिनेशन है कैसे किया जाता है, तो दोस्तों इसमें लग्स कैसे भरे जाते हैं, और दोस्तों केबल की एक एक पार्ट के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। दोस्तों आप वीडियो में स्टार्टिंग से एंड तक बने रहें। इससे पहले दोस्तों हमने एक XLP केबल का स्टेप जॉइंट का वीडियो डाला था, वो दोस्तों आप आई बटन में जाकर देख सकते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि दोस्तों नई वीडियो वो भी आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हमारे पास XLP केबल है, इसको दोस्तों निश्चित नाप के अनुसार जो ऊपर जो सीट दिया हुआ है इसका कवर है दोस्तों, इसको हम हटा लेंगे। उसके बाद दोस्तों जो नीचे आर्मरिंग है उसको क्या है हम एक एक करके कट कर लेंगे। कट करने के बाद दोस्तों जो इसके जो पीछे का जो सीट है उसको भी थोड़ा हटाएंगे। उसके हटाने के बाद दोस्तों आर्मरिंग है इसको हम क्या है पीछे घुमा देंगे, ताकि दोस्तों कई बार क्या है ये जो आर्मरिंग है वो केबल के अंदर लग जाती है और उसके कारण क्या है आपका जो केबल है वो डैमेज हो सकता है। इसलिए दोस्तों इसको जो आर्मरिंग को पीछे की तरफ मोड़ देंगे। उसके बाद दोस्तों जो नीचे इनर सीट है केबल की, उसको दोस्तों हम क्या है निश्चित माप के अनुसार उसको हम कट कर लेंगे। करने के बाद दोस्तों जो ये दोस्तों ऊपर जो डोरी है जो दोस्तों के केबल को जकड़ रखने का काम करती है, इसको भी हम क्या कट कर लेंगे। ये दोस्तों नीचे जो क्या है पैकिंग है इसको क्या हम कट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसको जो अच्छी तरह से केबल को जो तीनों जो कोर हैं XLP केबल के, इनको क्या है हम अलग अलग कर लेंगे। अलग करने के बाद दोस्तों इनके ऊपर जो कॉपर की परत चढ़ाई हुई है, कॉपर की स्किन को क्या है दोस्तों सबसे पहले हम इसको डोरी से हम बांध लेंगे, ताकि दोस्तों क्या है हाथ के अनुसार कट करेंगे। ये दोस्तों दो मेटल रिंग है जो इसको क्या है इसमें मेटल रिंग में दोस्तों हम क्या है जो केबल के नीचे को जो पार्ट है इसको जकड़े रखने का काम करेगी। और दोस्तों इसके अंदर क्या है हम जो पत्तियों के साथ इसको अर्थ वायर को लगा देंगे। केबल में अर्थ वायर को भी इसके रिंग के अंदर फिट कर देंगे। ये दोस्तों हमारे पास जो केबल है वो XLP केबल 185 mm साइज की केबल है। उसके बाद दोस्तों जो ये कॉपर स्क्रीन है, तो दोस्तों जो कॉपर की जो परत है वो उसको क्या है निश्चित माप के अनुसार हटा देंगे। दोस्तों इसमें एक जो अर्थ पट्टी है उसको क्या कॉपर स्क्रीन है उसके साथ हम अर्थ कर देंगे। अब दोस्तों क्या इसके जो कंडक्टर के ऊपर जो सेमी कंडक्टर यानी ब्लैक कलर में जो आपका इंसुलेशन दिया हुआ है सेमी कंडक्टर यानी दोस्तों इंसुलेशन दिया है उसको हम हटा लेंगे अच्छी तरह से। जो इसका ऊपर का जो सेमी कंडक्टर है दोस्तों इसको क्या अच्छी तरह से इसको हटाना होता है। ये दोस्तों मान लो ये अच्छी तरह से नहीं हटेगा तो इससे क्या है आपकी जो केबल है वो डैमेज हो सकती है और टर्मिनेशन है वो फॉल्ट हो सकता है। इस कारण दोस्तों क्या इसकी जो
ब्लैक पार्ट को हम अच्छी तरह से हटाएंगे। दोस्तों आप हमारे चैनल पर यदि नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों इसी तरह की वीडियो है वो आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। दोस्तों इस केबल के जो तीनों कनेक्टर हैं उनके जो सेमी कंडक्टर को हम अच्छी तरह से इनको तीनों को हम अच्छी तरह से हटा लेंगे। अब दोस्तों जो ये मैंने रिंग इसको जहाँ पे हमने दोस्तों मेटल रिंग को लगाया था उसके ऊपर टेप लगा देंगे अच्छी तरह से। ये दोस्तों ब्रेकआउट है, इसको केबल के ऊपर लगाएंगे अच्छी तरह से। दोस्तों इसको हम क्या सेट कर देंगे इसके ऊपर। ये दोस्तों जहाँ सेमी कंडक्टर के पार्ट को हटाया हुआ है और सेमी कंडक्टर ऊपर क्या है दोस्तों ये उसके ऊपर दो स्टिक लगा देंगे अच्छी तरह से। तो दोस्तों हम क्या है इसके ऊपर दोस्तों स्ट्रेस कंट्रोल लगाएंगे, ये जो तीनों है, ताकि दोस्तों इसके जो एक्स्ट्रा जो लीकेज करंट बनता है वो बाहर नहीं आए। उसके बाद दोस्तों ब्लो पाइप से इसको क्या अच्छी तरह से हम हीट देंगे, ताकि दोस्तों इसको जो केबल को ये जकड़ ले। ब्लो पाइप से क्या है हीट देंगे, ताकि ये जो ब्रेकआउट भी क्या है इसको अच्छी तरह से जकड़ ले, केबल को जकड़ ले। उसके बाद दोस्तों तीनों जो कनेक्टर है उसके ऊपर अलग अलग एंटी ट्रैकिंग ट्यूब लगाएंगे हम। और इन जो एंटी ट्रैकिंग ट्यूब है इसको क्या हम दोस्तों क्या ब्लो पाइप से क्या है इनको भी अच्छी तरह से हीट देंगे, ताकि ये दोस्तों क्या है अच्छी तरह से इसको पकड़ लें।
अब दोस्तों उनके इसके जो केबल के तीनों कनेक्टर हैं उनके ऊपर दोस्तों लग्स के लिए हम निशान लेंगे और उसके बाद हम लग लगाएंगे। लग लगाने के बाद इनको क्या है पंचिंग मशीन से पंच करेंगे। तीनों कनेक्टर दोस्तों जहाँ पे हमने क्या है पंच लगाए हैं और इसकी जो एंटी ब्रेकिंग ट्यूब है वहाँ पे हम क्या है टेप लगा देंगे। तीनों कंडक्टर पर हम टेप लगाएंगे। अब दोस्तों हम क्या है इसके जो केबल के जो तीनों कंडक्टर है उसके दो क्या है रेन शीट्स लगा देंगे। ये रेन शीट्स दोस्तों क्या काम करते हैं, ये बरसात का जो पानी है केबल के अंदर जाने से रोकते हैं। रेन शीट्स को दोस्तों हीट देंगे ताकि दोस्तों क्या इसको जकड़ लें। दोस्तों आज का हमारा वीडियो है भी केबल टर्मिनेशन का कैसा लगा आपको, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपके मन में क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो ऊपर दिया हुआ बेल आइकन उसको प्रेस कर लीजिए ताकि दोस्तों नए वीडियो वो भी आपके पास सबसे पहले पहुँच के। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।